दोस्तों कबाड़ से हमने लाया है सोलर प्लेट मतलब सोलर पैनल जो आता है ना, जो कबाड़ से लाया है वो भी 100 का प्राइस में हमने डबल सोलर प्लेट लाया है, जो कि देखने वाले है जो ये सचमुच में ये काम करते हैं या तो नहीं करते, मतलब सही है या तो खराब है। तो ये आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो सभी को हमने अच्छे तरह से पार्ट को खोल लेते हैं और गैस सभी को अच्छे तरह से हमने साफ कर लेते हैं पेट्रोल के सहायता से। तो गैस देख सकते हो उन्हें पेट्रोल रखने के बाद ये अच्छे तरह से साफ हो जाते हैं, जो कि देख सकते हो अब लग रहा है ये न्यू। तो गैस इसी तरीके से दोनों सोलर प्लेट को हमने अच्छे तरह से हमने साफ कर लेते हैं और गैस तब देखते हैं इसके अंदर में जो कि ये सचमुच में ये काम करते हैं, मतलब ये आउटपुट दे रहा है या तो नहीं दे रहा है, जो कि आज की वीडियो में देखने वाले। तब तक के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जाके सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो गैस चलिए देखते हैं।